से मिक्स करके पाँच से दस मिनट इसे पकाएं तकरीबन तैयार है आप इसको अच्छे से भूने गाजरों का पानी निकल चुका है भरी धनिया मिक्स करें दोपहर धनिया डाल के आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें आप दोबारा इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकाए चार से पाँच मिनट पकाने के बाद अब ये खाना बिल्कुल तैयार है इससे बात करके रखते हैं अभी खाना आपके सामने है ये ले मज़ेदार गाजरों का सालन हाजिर है